अस्सलाम वालेकुम जी। जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन पे कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं वो शो हो रहे हैं। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन किस्म की रेमेडी लेके हाज़िर हो गई हूँ, ठीक है। और जैसे कि इस मौसम में लोगों को नज़ला, बुखार, ज़ुकाम, छींकें, गले में ख़राश, बलगम का मसला रहता है, तो ये रेमेडी इंतहाई पावरफुल रेमेडी है कि जिसको यूज़ करने के बाद आप लोगों को वाज़िया तब्दीली जो है ना वो अपनी इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व होने में नज़र आएगी, ठीक है। और रेमेडी को गौर से देख लें, जिसमें है जी 3 जवे लहसुन के हैं, दालचीनी है और सब्ज़ कहवा है, हल्दी है और साथ है जी अदरक, ठीक है। हस्बे ज़रूरत आप लोग पानी लेके तो उसमें आप लोग जो है ना वो कहवा बना सकते हो। और इसका जायका चेंज करने के लिए आप लोग इसमें शक्कर ऐड कर लो या चीनी ऐड कर लो, या चाहो तो शहद ऐड कर सकते हो, ठीक है। और साथ मैंने ये लेमन भी रखा हुआ है जायका मज़ीद बेहतरीन करने के लिए। ये बहुत पावरफुल रेमेडी है। बदलते मौसम के साथ साथ जो है वो हमें नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, गले की ख़राश, बलगम का, छींकों का बार-बार आने की शिकायत जो है वो रहती है। तो इस रेमेडी को आप लोग गौर से देख लो और समझ लो और पूरी सर्दियों में ये यूज़ करो और फिर मुझे अपनी दुआओं में याद रखना। चलो जी चलते हैं अब हम लोग अपनी। अच्छा जी, ये देख लो, पानी को जो है ना वो ठंडे पानी में ये चीज़ें नहीं डालनी, पानी को गर्म करके उसके अंदर ये चीज़ें डालनी है, ठीक है। मैंने 2 कप पानी लिया, तो आप लोग अपनी ज़रूरत के मुताबिक जितना मर्ज़ी चाहें वो कहवा वो बना सकते हैं। सबसे पहले मैं ऐड करूँगी लहसुन के 3 जवे, ठीक है, अदरक, दालचीनी और ये देख लो ये हल्दी, और इसमें है जी लेमन ग्रास भी है थोड़ी सी खुशबू के लिए, और सब्ज़ कहवा, ये हमने इसमें ऐड कर दिया। अच्छा जी, ये देख लें जी, आँच मुझे थोड़ी सी तेज़ हो गई है, हल्की आँच रखनी है, क्योंकि ये देखिए मैंने सारी चीज़ें जो है ना ये मैंने इसके अंदर मिक्स कर दी हैं। हल्दी के डालने की वजह से ये देखिए इसका कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों ने इसको जो है वो कवर कर देना है। 10 मिनट के बाद आप लोगों का ये जो कहवा है, मैजिक ड्रिंक आप लोगों का रेडी हो जाएगा और फिर आप लोगों ने इसको पी लेना है गटागट करके। चलें जी, तो ये हमारा मैजिक ड्रिंक जो है वो रेडी हो गया है और मैंने इस कहवे को बनाने के बाद ख़ुद इस्तेमाल किया था, क्योंकि मुझे बलगम की और छींकों की, फ्लू की जो थी वो शिकायत हो रही थी। और अल्हम्दुलिल्लाह इसको पीने के बाद मैंने बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट मुझे मिले कि गला भी मेरा ठीक हो गया, बलगम भी जो है वो ठीक हो गई और मेरी छींकें आना भी बंद हो गई। तो आप लोग भी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा, ठीक है। कहवे का कलर देखिए कितना मज़े का कलर है इसके, ठीक है जी। अपनी दुआ में याद रखिए, घंटी का बटन दबा दें और अपने फीडबैक से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। ओके जी, टिल देन अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय। अपनी दुआ में याद रखिएगा।